हेलो दोस्तों, आपका अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन नॉलेज फर्स्ट में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोरेक्स DX सिरप के बारे में, जो कि सूखी खांसी के इलाज के लिए इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है और भी समस्याओं में इसका इस्तेमाल करते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके यूज, डोज, बेनिफिट और साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखना। और साथ ही अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या वीडियो बहुत दिन से देख रहे हैं सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इस चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कर दें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाली मेडिसिन की जानकारी सबसे पहले आपके चैनल पर पहुंच जाएगी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके कंटेंट्स की। इसमें क्या मिलाया गया है। तो इसमें क्लोरोफेरेनामाइन, हाइड्रोकोलाइड एंड डेक्सामेथाफेन मिलेट मिलाया गया है। बात करें इसे किन समस्याओं में यूज करते हैं, इसके यूजेस के बारे में, तो इसका यूज सूखी खांसी की समस्याओं को ठीक करने के लिए इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है, या आंखों से पानी आ रहा है या सर्दी जुकाम की समस्या है, तब इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। ये डॉक्टर के पर्चे पे मिलने वाली दवा है। काफ़ी असरदार सिरप है ये। सूखी खांसी, जुकाम या छींकें आ रही हैं, आंखों से पानी आ रहा है, नाक से पानी आ रहा है, तो इन समस्या को ठीक करने के लिए इस सिरप का यूज किया जाता है। ये एलर्जी के लक्षणों को भी ठीक कर देता है दोस्तों। बात करें इसके डोजेस की, तो 2 साल से 12 साल तक के वयस्क को 5 ml 6 घंटे बाद दिया जा सकता है, और 12 से ऊपर के हैं तो उन्हें 10 ml 6 घंटे के अंतराल के बाद दे सकते हैं। बात करें इसके कुछ होने वाले साइड इफ़ेक्ट की, तो वह है मतली या उल्टी होना, सिर में चक्कर आना या पेट में दर्द करना, और भी समस्या हो सकती हैं, तो इसका तुरंत बंद कर दें। दोस्तों, ये 50 ml की एक बोतल में आता है, जिसकी प्राइस 58 रुपये है। ये आपके एरिया के अकॉर्डिंग अलग अलग प्राइस हो सकता है दोस्तों। ये किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर से इसे खरीद सकते हैं। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। दोस्तों, कोई भी मेडिसिन खरीदने से पहले उसका एक्सपायरी डेट जरूर चेक कर लें, और साथ ही अगर आप कोई मेडिसिन लेते हैं तो उसे डॉक्टर की सलाह पर ही लें। बिना डॉक्टर की सलाह पर कोई मेडिसिन का यूज ना करें। अगर बिना डॉक्टर की सलाह पर मेडिसिन का यूज करते हैं दोस्तों, तो आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, इसलिए डॉक्टर की सलाह लेकर ही मेडिसिन का यूज करें। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी केवल आपके नॉलेज के लिए है, आपकी जानकारी के लिए है, इसलिए वीडियो को देखकर दवा का यूज ना करें। डॉक्टर के सलाह पर ही दवा का यूज करें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अपने नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।